ये लड़की नाई से आकर कहती है, अंकल मेरी दाढ़ी बना दो। नाई कहता है, अरे लेकिन तुम तो लड़की हो। लड़की कहती है, अंकल एक गुंडा मुझे जान से मार देगा, प्लीज बचा लो। नाई लड़की के ऊपर कपड़ा डाल देता है। तभी ये गुंडा आकर कहता है, तुमने इस लड़की को देखा है? तभी नाई कहता है, अरे मैं अभी दुकान खोला हूँ बोनी बट्टा करने, मैंने नहीं देखा किसी लड़की को। तभी लड़का यहाँ से चला जाता है। इसके बाद ठरकी नाई लड़की को अपने घर ले आता है और कहता है, तुम फिक्र मत करो, यहाँ बैठो, मैं तुम्हें कुछ खाने को लाता हूँ। तभी बुढ़ा कॉल करके अपने साथी से कहता है, अबे जल्दी आ, मस्त माल हाथ लगा है। इसके बाद दोनों लड़की से जबरदस्ती करने लगते हैं। अब आगे जो हुआ वो देखकर कसम से रोंगटे खड़े हो जाएंगे, लेकिन उसके पहले मेरे भाई मैं तुम्हें कोई माँ पापा की कसम नहीं दूंगा, लेकिन अगर मानते हो कि माँ पापा हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा हिस्सा है तो फटाक से वीडियो लाइक करके कमेंट में ये वाला इमोजी जरूर सेंड करना। अंत में लड़की का पति आकर दोनों को जेल भेज देता है।